जी वैगन की कुत्ते के बराबर इज्जत नहीं करते ये लोग। स्टार्टिंग में जी वैगन को क्रेन से गिरा देते हैं, उसके बाद जी वैगन को पहाड़ पे लेकर जाते हैं, वहाँ गाड़ी पलट भी जाती है। उसके बाद गाड़ी में सीमेंट कंक्रीट भर देते हैं। सीमेंट भरने के बाद गाड़ी कुछ इस तरह से चल रही थी। फिर जी वैगन को मकई के खेत में ले जाया गया। खतरनाक तरह से ऑफ रोडिंग करने के बाद पूरे गाड़ी के अंदर मकई भर दिया जाता है। फिर गाड़ी को चलाया जाता है। तब गाड़ी में से धुआं ऐसे निकल रही थी जैसे कि गाड़ी में आग लग जाएगी। उसके बाद ये लोग गाड़ी को पहाड़ पे से फेंक देते हैं। उसके बाद भी गाड़ी में ज्यादा कुछ होता नहीं है। फिर ये लोग गाड़ी के ऊपर क्रेन से अटैक करने लगते हैं। उसके बाद भी ये लोग रुकते नहीं हैं। फिर जी वैगन को इस मशीन के द्वारा उठा उठा के पटका जाता है। उसके बाद जी वैगन को क्रशर मशीन में डाल दिया जाता है। फाइनली ये रही हमारी